हेलो फ्रेंड्स एमती कलर इफेक्ट वीडियो केंदी कर बनाई मुझे तुमको देखाइबी तो वीडियो आने की लास्ट जाओ देखती रुआ तभी तुम बुझी पारास और एमती वीडियो बनाई पारास तो हमारे चैनल लगा जब नुआ कर आसी बोले सब्सक्राइब कर दियास काफी बोले एमती आगे वीडियो मन बनाई तरी आगे मिसा हम कोरापुटिया भाषा रे तो ये वीडियो बनाई हमें गोटे एप्लिकेशन डाउनलोड करवा पड़सी प्ले स्टोर लगानी तो मोबाइल स्क्रीन लग पारछु तो फ्रेंड्स ये वीडियो बनाया पाई तुमको एमती कलर इफेक्ट प्ले स्टोर लग जाए गोटे एप्लिकेशन तुमको डाउनलोड करवार अच्छे तो सर्च लोग मारसा ए लाइट मोशन बोली मुझे जोटा सर्च मारली अच्छे देखी पार्सा तो एप्लिकेशन के तुम इंस्टॉल मारसा ए लाइट मोशन बोली मारसा बोले बारी आई तो इंस्टॉल मारला पर ओपन करसा मुझे ओपन कर तो इंस्टॉल मार देली अच्छी तो एप्लिकेशन ओपन होगा एंती दिसी तो प्लस चिन्ह अच्छे प्लस चिन्ह लोग मार देसा प्लस चिन्ह लोग मारला 9/16 घंटा अच्छे यहाँ मारसा अरे एटा 30 रही बोले कि 30 FPS मार देसा तापर एटा ट्रांसपेरेंट रही एटा ब्लैक कर देसा अरे क्रिएट प्रोजेक्ट बोले देखला से आईती मार देसा तो एंती बारी आई प्लस चिन्ह लोग मारसा आईती अरे इमेज एंड वीडियो लिखला से आईती मार देसा आईती मारला पर तुम गैलरी लेवर फोटो वीडियो बारी आई तुम जन फोटो बनाई बारी आई फोटो को मार देसा तो मुझे गोटे फोटो आईती मारली तो मारला पर एंती बारी आई कि 3टा डॉट आसी ऊपरे 3टा लाइन आईती मारसा आईती मारला लगे पिल स्क्रीन बोली आई पिल स्क्रीन लो मार देसा एटा तो हमारे एंती बारी आइलानी कि तापरे स्क्रीन लोग एंती मार देसा बैक बारी आइलास तो एबे निके हमके म्यूजिक गोटे ऐड करबार আছে गाना की काटा मिसा तो म्यूजिक ऐड करबा पई प्लस चिन्ह लोग मारसा आर इति ऑडियो बोल लिखला আছে ऑडियो लोग मारलास अरे तुम जोन गाना का इति लागे बारसी एटा के प्लस लोग मार देसा से गाना लगे तो से गाना बारी आई अरे एटा मतलब तुम जितकी सेकेंड दरकार रही सेतकी सेकेंड लोग कट कर देसे एटा मन कर मके 10 सेकेंड दरकार तो 10 सेकेंड होइलानी कि इति आइला पर इति गोट चिन्ह देला से साउंड साइड के बोलसो देखती रुआ तो इति मार देसा मारला पर कट हो जाइए कट हो गलानी कि तापर फोटो के मारसा फोटो को मारला पर कि एतिर चिन्ह मार देसा इति मारला सरी लास्ट बारी आई अरे एनके आनी करी अरे तिर चिन्ह मार देसा लास्ट बारी आइला गाना जितकी दूर जितकी बारी आइला पर कि ये चिन्ह मारसा बोलसो देखती रुआ इति मारले सर से फोटो मिसा गाना जितकी आछे सेतकी दूर बारी आई तो बारी आइला पर कि मूव एंड ट्रांसफॉर्म बोले गला से कोने आईती मार देसा आईती मारले सर कि इति डायबन चिन्ह गोटा चेयर प्लस आछे मोजाय इति मारसा तो इला कि तापर एटा टिके साइड के निसा एंती तुमको जगह दे दी रही स्वाइप हियर टू मूव लेयर बोल लिखला আছে तापर आईती तुम एवड सेवड करि पारस तापर एटा तुम 3 सेकंड कि 5 सेकंड एंती बड़ाई लो नहीं करी एने तेने करबा पई लगाई पारस तो मुई 3 सेकंड बनाइलिनी अरे जाइला पर प्लस चिन्ह मार देसा डायमंड चिन्ह जंती আছে तापर एटा के अरे बड़ दारी आइलास एंती फोटो के एंती दारी आइलास तापर एटा के आर ये फोटो लोग लेयर लोग मारी करी एंती साइड के आनसा साइड के आला पर आर तरफ प्लस चिन्ह लोग मारसा आईती आर एटा के एने कर देसा मजे कर देलास कि एबार साइड के कर देलास एंती तो एंती करलास तापर आर एटा के नैसा एंती तुम जितकी सेकंड दरकार रही तापर आर प्लस चिन्ह मारसा आर ये बाट कर देसा तापर तुम लास्ट बेले प्लस चिन्ह मारी करी मजे दारी आसा फोटो के तो आमर हो गला तापर स्क्रीन लोग मार देसा बैक हो जाइए बैक हो गला पर कि तुम लागे कर देखा नहीं अलग तो आमर एंती है कि हो गला पर इति आमके कि कलर इफेक्ट लगाइबार अच्छे तो प्लस चिन्ह लोग मारसा और इति एलिमेंट्स बोले गला से इति मारसा मारला पर एंती आई न्यू एलिमेंट्स लोग मारसा इति मारला पर एंती बारी आई कलर डाबा गोटे इति दिसी तो कलर डाबा लोग मारसा आर तर मारसा कलर डाबा लगे तुमको इति बहुत गुड़ी कलर मिल जाइए तुम जोटा बोल लगे एटा के मार देसा आर छटा टिके आरी डार्क करवा कि इति मारसा इति मारला पर एटा साइड दारी आइसा आइलास तापर टिके बैक आइसा बैक आइला पर तुमको इति ब्लेंडिंग एंड ओपासिटी बोल लिखला से लेयर लगे आईती मार देसा मारला पर एटा तले आइसा बोले कलर लेके रही कलर लोग मार देसा और एटा वही जोटा फास्ट आछे वही लिखला एटा मार देसा और टिके बैक आइसा बैक आइला पर इफेक्ट बोल लिखला कोने आ इफेक्ट लोग मारसा और एड इफेक्ट लोग आर तो मार देसा मारला पर तले आइसा बोले कि ओपासिटी एंड विजिबिलिटी लिखला इति मार देसा इति मारला पर कि ब्लिंक बोल लिखला जोटा फास्ट स्टार चेन एटा मार देसा
आर ये प्लस चिन्ह तले बारी आईसी प्लस चिन्ह स्टैंडर्ड सेटिंग लो मार देसा तो आमर हो गला तो एमती आइला पर निकल लास्ट लोग बारी तुम गाना जितकी सेतकी आर से जो एलिमेंट्स ऐड कला साइड मारी कर इति मार देसा कट हो जाए तो आमर वीडियो हो गला तो लाइक कर देखा तुमको एबे तो यहाँ सेव करवाई निकी ऊपर सेटिंग चिन्ह आछे तार साइड के तीर चिन्ह गोटे आछे आईती मारसा ती मारला पर इनती बारी आईसी एक्सपोर्ट मार देसा तले तो एंती लेखसी निकी नो थैंक्स आई लाइक दी मार कि आई लाइक दैट लेखला आछे निकी इति मार देसा नो थैंक्स लगे अरे कंटिन्यू मार देसा तो आमर एबे एक्सपोर्ट आलानी तो वीडियो भल लगे लाइक कर दियास अरे आम चैनल जो नुआ कर आइलास बोले सब्सक्राइब करवा पसरा ना काफे बोले एमती आम कोरापुटिया भाषा रे वीडियो मन बनाई भी तुम लोग मिसा सब्सक्राइब करें सब बेल देखाई रही तो एक्सपोर्टिंग है तो सीटा बारी जाइए तापर सेव लग मार देसा तुम गैलरी लगे वीडियो सेव हो जाए तो तुम सांग मन शेयर करा वीडियो के से मन मिसा स्टाटस वीडियो मन बनाई ताकर तो वीडियो आज धन्यवाद।